आपका मेन प्रॉब्लम है शोल्डर में पेन हो रहा है साइड। अभी इसको कैसे समझ रहे हैं या तो शॉपिंग कराओ या कुछ करो, ये पहन के दोबारा यहाँ नहीं ये है पीछे जा रहा है तो ये यहाँ नहीं पे पहनना ये दोबारा। एक बहुत क्रैकिंग सा आवाज आता है पीछे। नीचे आप नीचे करने में उतना नहीं होता है, जब कुछ ऐसे साइड से उठाना, जैसे ये मेरा हाथ ऐसा मुड़ा है, इस एंगल में बहुत जोर के पेन होता है। ऐसी टाइट हर वीक बॉडी के अंदर ज़्यादा है बैट्समैन बट फील्डिंग में हुआ था ये इंजरी वाला। बैटिंग में होता है, फील्ड पे बॉल के लिए डाइव किया था, जब सामने स्लाइड किया तो ये शोल्डर कुछ अलग एंगल से बेंड हो हाथ गया। उठा के नीचे लगाओ में हाथ उठा के नीचे करने में उतना नहीं होगा। ये एल्बो इस तरफ जब जा रहा है यहाँ पे तब पेन होता है। चेस्ट में इधर फेस में एक प्रॉब्लम हो रहा है उसी दिन की बात से। कभी बार कमर रोटेट हम वार्म अप करते हैं, जितनी बार मैं कमर रोटेट करता हूँ एक नॉकिंग आवाज़ आती है बीच में। सीधे ऐसे हेलो हाँ जी अभी मूवमेंट करना साइड वाली ऐसे जैसे पहले से कम हुआ ये वाला कितना रहेगा? आप पहले ऐसे कर रहे थे, आपको आप ऐसे करता हूँ तेरे को बाद में। जो भी आपने इससे पहले करा था, जब चेक करा था, उसमें बैठी हुई है। आपको फेस भी ऐसे पूरा श्रिंक हुआ था, ये पेन आवाज़ भी नहीं आ रही ये तो देखिए वो इसी जॉइंट था। ऐसे करना चाहता हूँ ज़्यादा बड़ा। अब फ्रीली कर पा रहे सीधे करने से दर्द ठीक है। इस हाथ को ऐसे रखना, एल्बो को रेजिस्ट करो, एल्बो को पीछे पुश, इसको पहले होल्ड करो टाइट। हाँ, एल्बो को पीछे पुश करो और ऐसे करो, छोड़ दो, उल्टा रेड करो, इधर से हाथ नीचे, लंबी सांस लो, छोड़ो, ऐसा करो से डाउन नीचे नीचे जैसे खत्म से इस साइड फेस करो इधर, आगे करने से करवट देने से कम हो जाती है, सीधा करने से बढ़ रही है। ये करने से खत्म हो गई। अगला चेक करिए आगे सीधा लेटना सर खाना पूरी
तो पड़ेगी ऊपर कम होता है इसमें। साइड वाला भी देखो यहाँ दर्द है, यहाँ नहीं यहाँ है, यहाँ नहीं इधर है, यहाँ पे यहाँ तो हाथ लगाने से आपके जोर में तो बहुत कम हो गया आप इसलिए कर रहे हो होगा नहीं ये पे नहीं, यहाँ। ये वाला? हाँ ये यहाँ पे होगा। इधर है, इधर से नहीं यहाँ पे ना तो बहुत दरवाजे भी नहीं है। यहाँ पे तो यहाँ लगाने से दरवाजे पे नहीं होगा। यहाँ नहीं यहाँ नहीं यहाँ नहीं यहाँ नहीं यहाँ फ्रंट से रहता है फ्रंट से रहता वो जिसमें पेन नहीं है है ये वाला रहता है हाँ साइड साइड वाला कर रही थी साइड वाला और फ्रंट ठीक पे है है उसके बाद करो। ये नहीं यहाँ पे यहाँ कुछ नहीं पुश करो यहाँ, यहाँ पे यस, पुश, यहाँ यहाँ होगा इसको पुश करो, ठीक है रोको यहाँ पे, रोक के रखो, रुक गए, रुक गए पक्का, ये पॉइंट यहाँ पे भी हमने हाथ को पुश करो, छोड़ो, फिर से छोड़ो, यहाँ देखा आपने फिर से ये ना छोड़ो, पुश करो, गुड, पुश, good, push, neck straight, push, arm relax, push, yes, nice, again push, relax. Now do your shoulder movement. यहाँ रहता है नीचे का पेन है? यहाँ रहता मुंह पे यहाँ पे फ्री, इस साइड यहाँ रहता सामने से उठा के दिखाओ, फाइन, ये वाला भी दिखा दो हाँ देख सकते हैं, कोई पेन नहीं है, एनी मोशन, यहाँ रहता I think वो आफ्टर इंजरी जो होता है सेटल दबाने का भी नहीं है बिल्कुल 0.1% जा सकता है। I think वो चला जाता है। you take a day or two. ये दर्द है इसी जगह ठीक पे है। नहीं यहाँ पे है ना नहीं है Some medicines. पेंसिल